रफीक नागौरी उज्जैन मध्य प्रदेश से आपके बीच अपने कुछ अशार लेकर हाजिर हुआ हूँ। मुलायजा फरमाएं। सबसे पहले कथा समात फरमाएं कि वक्त को अपना तरफदार बनाया मैंने, वक्त को अपना तरफदार बनाया मैंने, खुद को तूफानों में पतवार बनाया मैंने, मैंने तलवार पे खंजर पे भरोसा न किया, मैंने तलवार पे खंजर पे भरोसा न किया, अपनी हिम्मत ही को हथियार बनाया मैंने। और एक बतला और एक शेर ये देखिए कि जब गजल बज्म में सुनाई है दिल के जख्मों की दाद पाई है, जब गजल बज्म में सुनाई है दिल के जख्मों की दाद पाई है। और शेर देखिए कि मैं जमी पर खड़ा हुआ हूँ मगर, मैं जमी पर खड़ा हुआ हूँ मगर आसमां तक मेरी रसाई है, मैं जमी पर खड़ा हुआ हूँ मगर आसमां तक मेरी रसाई है। और एक मतला और दो शेर भी देखिए, हुआ है इश्क जब से रज्जगे ही कर रहा हूँ मैं, हुआ है इश्क जब से रज्जगे ही कर रहा हूँ मैं, गजल ही है वो महबूबा के जिस पर मर रहा हूँ मैं, गजल ही है वो महबूबा के जिस पर मर रहा हूँ मैं। शेर देखिए कि शराफत ये तो मेरी है कि तुमसे झुक के मिलता हूँ, शराफत शराफत ये तो मेरी है कि तुमसे झुक के मिलता हूँ, कहीं ये मत समझ लेना कि तुमसे डर रहा हूँ मैं, कहीं ये मत समझ लेना कि तुमसे डर रहा हूँ मैं। और मेरी हिम्मत तो देखो जुर्रते परवास तो देखो, मेरी हिम्मत तो देखो जुर्रते परवास तो देखो, कटे हैं पर मेरे फिर भी उड़ाने भर रहा हूँ मैं, कटे हैं पर मेरे फिर भी उड़ाने भर रहा हूँ मैं। और एक गजल के ये भी अशार देखिए कि बहुत मजबूर हो जाती है तब एहसान लेती है, बहुत मजबूर हो जाती है तब एहसान लेती है, कोई खुददार बेवा कब किसी से दान लेती है, कोई खुददार बेवा कब किसी से दान लेती है। शेर की हिफाजत कीजिए, गरीबी सच भी बोले तो कोई सुनता नहीं साहब, गरीबी सच भी बोले तो कोई सुनता नहीं साहब, अमीरी झूठ भी बोले तो दुनिया मान लेती है, अमीरी झूठ भी बोले तो दुनिया मान लेती है। मेरा बेटा तो अक्सर टाल देता है मेरा कहना, मेरा बेटा तो अक्सर टाल देता है मेरा कहना, मगर बेटी हमेशा बात मेरी मान लेती है। बहुत शुक्रिया। मेरा बेटा तो अक्सर टाल देता है मेरा कहना, मेरा बेटा तो अक्सर टाल देता है मेरा कहना, मगर बेटी हमेशा बात मेरी मान लेती है। और ये शेर जिससे मेरी एक पहचान है कि देखिए बस इतना फ़र्क होता है हवस में और मोहब्बत में, बस इतना फ़र्क होता है, बस इतना फ़र्क होता है हवस में और मोहब्बत में, हवस ईमान लेती है मोहब्बत जान लेती है, बस इतना फ़र्क होता है हवस में और मोहब्बत में, हवस ईमान लेती है मोहब्बत जान लेती है। मक्ता देखिए, रफीक अपनी गजल में खास तो कुछ भी नहीं लेकिन, रफीक अपनी गजल में खास तो कुछ भी नहीं लेकिन, मेरे लहजे से ये दुनिया मुझे पहचान लेती है, मेरे लहजे से ये दुनिया मुझे पहचान लेती है। बहुत बहुत शुक्रिया।